हेलो दोस्तों, जशन हेल्थ केयर में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं चेरी कफ सिरप के बारे में। ये चेरी कफ सिरप सन फार्मास्यूटिकल्स का मैन्युफैक्चर्ड है। आज हम इसके डोज, यूजेस और साइड इफ़ेक्ट के बारे में जानेंगे। इसका जो एमआरपी है वो है 92 रुपीज़। ये 100 ml की बोतल है और ये इसकी पैकिंग जो रेड कलर में है। इसका जो साल्ट है वो है डेक्स्ट्रो मेथोरफिन, क्लोरफिनरामाइन और फिनालेफ्रिन। दोस्तों, आपको ये किसी भी केमिस्ट की दुकान से आसानी से मिल जाएगा। इसके चेरी कफ सिरप को ड्राई कफ में यूज़ किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, इसका जो उपयोग है वो सूखी खांसी में किया जाता है। इसकी जो डोज़ है वो अडल्ट के लिए 10 ml यानी कि 2 चम्मच सुबह, दोपहरी, शाम, और जो 5 से 12 साल के बीच के एज वालों को इसकी डोज़ 5 ml यानी कि 1 चम्मच 3 बार सुबह, दोपहरी, शाम। इसको आप जब भी किसी केमिस्ट की दुकान से ख़रीदें, इसकी जो एक्सपायरी डेट है वो ज़रूर चेक किया करें। दोस्तों, इसके जो साइड इफ़ेक्ट हैं वो वॉमिटिंग, नोज़िया, डिजीनेस, डायरिया, ये इसकी जो ओवरडोज से हो सकता है। वैसे इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। किडनी या लीवर डैमेज वालों को डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही इसका जो उपयोग करना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा।